Little girls wiser than old people. It was an early Easter. ईस्टर की मॉर्निंग थी. ईस्टर is a Christian festival which is celebrated to mark the rebirth of Jesus Christ. ईस्टर एक क्रिश्चियन फेस्टिवल होता है जो जीसस क्राइस्ट के रीबर्थ को सेलिब्रेट करने के लिए मनाया जाता है बाय द क्रिश्चियंस. इन द यार्ड्स ले स्नो. बाहर आंगन में काफ़ी सारा स्नो गिरा हुआ था, बर्फ़ पड़ी हुई थी. एंड रिल्स रैन डाउन द विलेज. रिल्स मतलब होती है पतला पानी की धारा, स्मॉल स्ट्रीम ऑफ वाटर जो गांव की तरफ बहती हुई जा रही थी. A large puddle had run down from a manure pile into a lane. एक बड़ा सा कीचड़ का गड्ढा बन चुका था. मैन्योर होता है खाद, हिंदी में कहते हैं. ये एनिमल वेस्ट होता है जिसको केमिकल के साथ मिक्स करके और खेतों में फैलाया जाता है फॉर गुड क्रॉप्स और गुड ग्रोथ ऑफ द प्लांट्स. उसे हम मैन्योर कहते हैं. तो वो मैन्योर पाइल से नीचे लेन की तरफ जा रहा था जो कि दो खेतों के बीच में था, बिटवीन टू फार्म्स. एंड एट दिस पडल टू गर्ल्स. और इस बड़े से कीचड़ के अंदर दो लड़कियां, वन ओल्डर दैन दी अदर, एक जो बड़ी थी दूसरे से, वो आपस में मिले. हैड मेट. बोथ ऑफ देम हैड बीन ड्रेस्ड बाय देयर मदर्स इन न्यू क्लोथ्स. दोनों के ममा ने दोनों को नए कपड़े पहनाए थे. द लिटिल गर्ल हैड अ ब्लू ड्रेस. छोटी लड़की ने ब्लू ड्रेस पहना हुआ था. एंड द एल्डर अ येलो वन विद अ डिज़ाइन. बड़ी लड़की ने एक येलो कलर की ड्रेस पहनी हुई थी जिस पे डिज़ाइन बना हुआ था. बोथ हैड देयर हेड्स wrapped in red kerchiefs. दोनों ने अपने सर पे रेड कलर का स्कार्फ बांधा हुआ था. आफ्टर प्रेयर्स इन द चर्च द टू गर्ल्स वेंट टू द puddle. चर्च में प्रेयर करने के बाद दोनों लड़कियां पडल की तरफ गईं. वेयर दे शोड देयर न्यू गारमेंट्स टू ईच अदर. जहां दोनों लड़कियों ने एक दूसरे को अपने नए कपड़े दिखाए. एंड बिगैन टू प्ले. और साथ में खेलने लगे. दे वॉन्टेड टू प्लैश इन द वाटर. दोनों पानी में खेलना चाहते थे. द लिटिल गर्ल स्टार्टेड टू गो इन टू द पडल विथ हर शूज ऑन. छोटी लड़की पडल में अपने शूज़ के साथ जाने लगी. बट द ओल्डर गर्ल सेड टू हर. बड़ी लड़की ने उससे कहा, डोंट गो मलाजा, योर मदर विल स्कोल्ड यू. मलाजा मत जाओ, आपकी मम्मा आपको डांटेंगी. आई विल टेक ऑफ माई शूज़ एंड यू डू द सेम. मैं अपने शूज़ उतार रही हूँ और तुम भी वही करना. द गर्ल्स टुक ऑफ देयर शूज़. दोनों लड़कियों ने अपने शूज़ उतार दिए. रेज देयर स्कर्ट्स ऊपर किए. एंड वॉक्ड थ्रू द पडल टुवर्ड ईच अदर. और पडल में चलते हुए, उस कीचड़ के अंदर चलते हुए दोनों एक दूसरे की तरफ आने लगे. मलाइशा स्टेप्ड इन अप टू हर एंकल्स. मलाइशा थोड़ा सा ऊपर उठी अपनी एड़ियों के बल पे. एंड सेड, इट इज़ डीप अकल्का, आई एम अफ्रेड. अकल्का, ये तो काफ़ी गहरा है, मुझे डर लग रहा है. नेवर माइंड, शी रिप्लाइड. कोई फ़र्क नहीं पड़ता, उसने कहा. इट विल नॉट बी एनी डीपर, ये इससे ज़्यादा गहरा नहीं होगा. कम स्ट्रेट टुवर्ड मी, तुम सीधा चलती हुई मेरे पास आ जाओ. दे केम क्लोजर टू ईच अदर. दोनों एक दूसरे के पास आने लगे. अकल्का सेड, मलाइशा लुक आउट. अकल्का ने कहा, मलाइशा ध्यान दो.
and do not splash it up. छींटा मत मारना. But walk softly. धीरे धीरे चलकर आओ. She had barely said that when Malaysia plumped her foot into the water. She had barely said that when Malaysia plumped her foot into the water. उसने इतना कहा ही था कि मलेशिया ने अपना पैर जोर से पानी पे मारा and bespattered अकलका's न्यू ड्रेस और अकलका की न्यू ड्रेस को गंदा कर दिया. And not only her dress but also her nose and eyes. और सिर्फ उसकी ड्रेस नहीं, उसके पूरे चेहरे पर भी गंदे पानी के छींटे पड़ चुके थे. When Akalka saw spots on her dress, she grew angry at Malaysia. जब अकलका ने अपनी ड्रेस पे गंदे पानी के छींटे देखे, वो मलाइजा पे बहुत गुस्सा हो गई. And scolded her और उसको ज़ोर से डांटा. And ran after her और उसकी तरफ भागी. And wanted to strike her और उसको मारना चाहती थी. Malaysia was frightened. मलाइजा काफ़ी डर गई थी. And seeing what trouble she had caused और उसने देखा कि उसने क्या प्रॉब्लम खड़ी कर दी है, jumped out of the puddle. वो पडल से सा कूद कर छलांग लगाकर बाहर आ गई. And ran home और घर की तरफ भागी. अकलका's mother passed by. अकलका की माँ वहीं से गुजर रही थी. She saw her daughter's dress bespattered and soiled. उसने अपनी बेटी के गंदा देखा. Where accursed one? कहाँ हो गंदी बच्ची? Did you get yourself so dirty? तुमने इतना गंदा किया अपने आप को. Malaysia has purposely splashed it on me. मलेशिया ने जानबूझकर मेरे ऊपर पानी का छींटा मारा. Akalka's mother grasped Malaysia. अकलका की मम्मा ने मलाशा को जोर से पकड़ा. And gave her a knock on the nape of her neck. उसकी गर्दन के पीछे की तरफ जोर से मारा. Malaysia began to howl. Malaysia जोर से रोने लगी. And her mother ran out of the house. और उसकी मम्मा भागती हुई घर के बाहर आई. Why do you strike my daughter? तुमने मेरी बेटी को क्यों मारा? She began to scold her neighbor. वो अपनी पड़ोसन पर चिल्लाने लगी. One word brought back another. एक के बाद एक दोनों में लड़ाई शुरू हो गई. And the women began to quarrel. और झगड़ा होने लगा. The men too ran out. जो घर के मर्द थे वो भी बाहर आ गए थे. And a big crowd gathered in the street. और बाहर सड़क पर काफ़ी ज़्यादा भीड़ जमा हो गई थी. All were crying and nobody could hear his neighbor. सब चिल्ला रहे थे और कोई भी एक दूसरे को सुन नहीं पा रहा था. They scolded and cursed each other. वो सारे एक दूसरे पर चिल्ला रहे थे और गालियाँ दे रहे थे. One man gave another man a push. एक आदमी ने दूसरे आदमी को धक्का मार दिया. And a fight had begun. और एक लड़ाई शुरू हो गई. When Akalka's grandmother came out, जब अकलका की दादी माँ बाहर आई, she stepped in the midst of the peasants. वो सारे शेतकरियों के बीच खड़ी हो गई. शेतकरी मतलब फार्मर्स, जो खेती का काम करते हैं, किसान. And began to talk to them. और उनसे बात करने लगी. What are you doing, dear ones? आप लोग क्या कर रहे हो? Consider the holiday. आज के दिन झगड़ा मत करो. आज तो हॉलीडे है. This is a time for rejoicing. आज का दिन अच्छे से मनाना चाहिए. हम सबको खुश रहना चाहिए. And see what sin you are doing. और तुम सब कितना बड़ा पाप कर रहे हो. They paid no attention to the old woman. उन लोगों ने उस बूढ़ी औरत की तरफ कोई ध्यान नहीं दिया. And almost knocked her off her feet. और उसको बिल्कुल गिराने ही वाले थे उसके पैरों के बल पे. She would never have stopped them. उन्होंने कभी भी उनको
नहीं रोका होता इफ इट हैड नॉट बीन फॉर अकल्का एंड मलाशा। अगर ये अकल्का और मलाशा की बात नहीं होती तो उन्होंने कभी उनको रोका नहीं होता। While the women exchanged words, जब औरतें आपस में झगड़ा कर रही थी, अकल्का wiped off her dress, अकल्का ने अपने ड्रेस को पोंछा and went back to the puddle in the lane, और उस कीचड़ में वापस चली। She picked up a pebble, उसने एक छोटा सा पत्थर उठाया and began to scratch the ground, और ग्राउंड को घिसने लगी so as to let the water off into the street, ताकि वह गंदा पानी स्ट्रीट के से होता हुआ निकल जाए। While she was scratching, जब वो घिस रही थी, रास्ता बनाने की कोशिश कर रही थी, मलाशा came up and began to help her, मलाशा वहाँ आ गई और उसकी मदद करने लगी। She picked a chip and widened the reel, उसने एक छोटा सा पत्थर का टुकड़ा उठाया और उस पतली सी पानी की धारा को और चौड़ा कर दिया। The peasants had begun to fight, जो सारे किसान आपस में लड़ाई कर रहे थे। Just as the water went down the reel toward the place, और जैसे ही उस प्लेस की तरफ वो रील जाने लगा पानी का, where the old woman was trying to separate the men, जहाँ पर वो बूढ़ी औरत उन मर्दों को अलग करने की कोशिश में लगी थी। The girls ran, वो लड़कियाँ भागी, one from one side of the reel, the other from the other side, दोनों रील के दो तरफ दौड़ने लगी। Look out मलाशा, look out, shouted अकल्का, अकल्का ने चिल्लाकर कहा, मलाशा ध्यान देना, ध्यान देना। Malaysia wanted to say something herself, but could not speak for laughter. मलेशिया कुछ बोलना चाहती थी पर वो कुछ बोल नहीं पाई क्योंकि वो हंस रही थी। The girls were running and laughing at a chip, which was bobbing up and down the rill. दोनों लड़कियां भाग रही थी और हंस रही थी एक छोटे से पत्थर के टुकड़े को देखकर जो पानी की रील पर ऊपर जा रहा था और नीचे जा रहा था। They ran straight into the crowd of the pigeons. वो दोनों ही भागते हुए उन किसान की भीड़ की तरफ चले गए। The old man saw them. The old woman saw them. उस बूढ़ी औरत ने दोनों को देखा and said to the pigeons, और उन pigeons से कहा, उन किसानों से कहा, Shame on you before God, men. तुम लोगों पर शर्म आती है भगवान। You have started fighting on account of these two girls. इन दोनों लड़कियों के लिए तुम लोग आपस में लड़ाई कर रहे हो। And they have long ago forgotten it. और दोनों तो भूल भी चुके हैं इस बात को। The dear children have been playing nicely together. वो दोनों बच्चे आपस में खेल रहे हैं। They are wiser than you. वो तुमसे ज़्यादा अक्लमंद हैं। The men looked at the girls and they felt ashamed. उन लोगों ने उन लड़कियों को देखा और अपने आप पे उन्हें बहुत शर्म आई, बहुत शर्मिंदा महसूस किया। Then they laughed at themselves. फिर वो अपने आप पे हंसने लगे and scattered to their farms, और अपने खेतों की तरफ चल दिए।